हेलो गाइज, वेलकम टू विक्रांत टेक। और आज हमारे पास ये वॉट्स माइनर M50S का हैशबोर्ड है जिसकी थर्मल पेस्टिंग चल रही है। क्लाइंट ने जो है इसके हीट सिंक अपने आप खोल दिए थे और उसके बाद उसने नट भी गुम कर दिए। नट गुम करने के बाद जो है हीट सिंक जो है प्रॉपर पीसीबी पे कनेक्ट नहीं हो पाया और उसकी वजह से जो है सारा जो है थर्मल पेस्ट सूख गया और मशीन भी काम नहीं कर रही थी। तो अब इस बोर्ड की हम प्रॉपर थर्मल पेस्टिंग कर रहे हैं और उसके बाद जो है इसको हम मशीन को दोबारा कनेक्ट करके ऑन करके चला देंगे। यदि आपको कोई भी अपनी एयर कूल मशीन या हाइड्रो मशीन की थर्मल पेस्टिंग करवानी है तो विक्रांत टेक में आप कांटेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।